दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर। उस्ताद को पूछ लवा किराया किन्ना लगना मैं तो पता ही कोई नहीं पहली दिहाड़ी आज पूछ लेने जल्दी जल्दी। उस्ताद मेरी गाल सुनो है रे किराया इन्होंने को कितना लाना है? 100 रुपया लेने। 100 रुपया जल्दी वसूल कर जल्दी जल्दी। और आमी ना बकरी दे मुंह वाले बाहर इत्ते आमी किराया काट है। कितना किराया है? 100 रुपया शादी वाले चार अंदर घर मुंह पैसा किराया है पर भाग जा मैं हकी तू हे डाला मेरे चूहे दे मुंह वाले किराया दे और जल्दी कितना किराया हल्का कम होया 100 रुपया किराया और जल्दी वाले किराया फाट पर भाग दे वे जाना उन्हें छाड़ रोटी चोटी खाने तो पता कोई नहीं होंदा ए चला आया था तो कई बना तू ए देख ला किराया दे। अब तू 100 रुपया दे तेन मैं कुछ नहीं होंदा ओ तेनू है कि तू मैंने चिकंडा पे चबाड़ गया इन्होंने यही ले 100 रुपया खाद तू साडा बजोर के दांत तेन माफी दी कना जा चबाड़ के ए बंदा ही मैं तो खैर मजाब लगदा जेड़ा 100 पे दे के बजोर के दांत पवंती हो अंतला तो बड़ा बच्चिया बैठा मैं खलो के आया ये आगे बैठा बड़ी ठोक ना उन्हें भी कि मैं किराया वसूल करदा आई तो बाहर आ ना ओ किराया दे एन बंद कर ओ वज्जी के खलिए किराया दे हल्का ना हो मट्ठा पो तेनू किराया दे के जाछा मैं तू चंगे खानदान दा बंदा लगना यार। हां हां त्रुटि हो जुत्ती गत्ती बजाए ते आया ही नहीं छाती वाह पिया वेख नवी है तो किराया में टाइम ना जाया कितना कर थाने जावर देख ले इंतजार पकड़ दे ऐसे हमें ना आपे साहब हो रहा है तो जा जा ओ केड़े छत मारता बनावी कोई तक लगता भी है ना यहाँ पे चलो नेड़े होने आए पोस्ट केड़े ओ मार कनेक्टर ओके बड़ा कनेक्टर मार तेरे को लूंगा किराया साहब जी किराया गड्डी से बैठ के आया है ये गद्दे रेडी नहीं आई को मैं तो लगे गद्दे रेडी दी अरे ओके किराया पैसा मजाक ना कर तो किराया देगा या क्या मजाक है ओ यार मैं कनेक्टर ना तो मैनू किराया दे कनेक्टर कौन होंदा है वो गड्डी वाले ड्राइवर दे नाल होंदा जेड़ा लैंदा दुआ अपना की सदे ने पैसे अच्छा अच्छा हाँ पैसे लूँ किराया लूँ पूरा 100 रुपया किराया कितना ही है और 100 रुपया बनता 100 रुपया ओ हाँ फिर शादी खावन आ जाते तो पता कोई नहीं इन्हें तो किराया ही देना ओ यार तू गड़ियाँ गल्ला ना कर अच्छा किराया ले ले मैं कहती मत ना वो लोरा काट ओ किराया ही तू मोड़ मैं की करा ओ तू काम कर अच्छा ओ तेरा अकाउंट बनिया होए ते तू मैं तेरे अकाउंट करना वो अकाउंट होंदा क्या है ओ तू कनेक्टर हो के तेनू अकाउंट दा कोई नहीं पता ओ होंदे क्या है मैनू ओके ना खविंदी है ओ मोबाइल अकाउंट सिम ते होंदा ही है मोबाइल मैं नंबर दस टच ली मुझे 0303 हाँ 76 ਦੇ ਵਿੱਚ 25 76 25 25 ਦੇ ਵਿੱਚ 163 हाँ हाँ ले आ 200 रुपया हो गया ही ते ए हुन अकाउंट जो काट ले मैं आप दे मैनू सारा नहीं गया ना बाहे का खराब आई ताइयों तू मैनू दा चंगा लाई रखियो लोंती जा सिड़ किथे ते निकल सिड़ किथों
ओए मोबाइल दी जेड़ी बैटरी होंदी है ना हाँ वो पट्टी जाते है तो बस पैसे निकला ये तो काम ही जान है फुद्दू लाग गई आई हाँ देना उस्ताद नु तो मोबाइल वाले आप कट सा आजकल 200 कीमती है इत्थे अस्सी इत्थे बिस्मिल्लाह कर ते खोलने आए ओ गाड़ियो इंदे थल्ले उसी शायद ओ गाड़ियो